प्रचंड शब्द रे थरिला बालेश्वर और बारिपदा। एही शब्द रे घर द्वार दोहली जाइथिबा बेले भय घर बाहर को पलाई आसिले लोके। एही शब्द परे आकाश में धुआधुआ हो जाइथिबा देखिबाकू मिलिथिला। तेबे केउ कारणरू एभली प्रचंड शब्द होइतला ताहा स्पष्ट होई पारिनी। मिसाइल परीक्षण जोगु एभली प्रचंड काय शब्द अनुभूत होइथिबा आशंका करा जायछि। प्रतिनिधि सुमना परिडा जोड़ी। सुमना, आज बालेश्वर बारिपदारे जो प्रचंड शब्दटी होइतिला केउ कारण पई होइतिला? केवल मिसाइल पई ना आउ कोन कारण रहितिला किछि जणा पड़ुछि कि? देखो बर्तमान आज जहाँकि पाखापाखि 11:03 ରୁ 11:05 भितर जो गोटे प्रचंड शब्द होता है शब्दटी एत जोर होता है घर जिनपत्र दोहली जावा सहित लोक मैंने भय बाहर को बाहरी आसते एत शब्द था प्रखरता था बालेश्वर टू आरंभ कर मयूरभंज एपरिक बारिपदा पर्यंत ये शब्दर प्रभाव रही है सबुठ लोक मैंने भयभीत होते। तेबे जो चांदीपुर क्षेपणास्त्र घाटीर जो परीक्षण होता है गोला बारूद परीक्षण होता है जो मिसाइल टेस्ट जो होता है गोटे मिसाइल आ गोटे मिसाइल को हिट करे जो परीक्षण बेले सेतबेले अधिकांश समय ये भाव शब्द शुणा मिलता है। तेबे अधिकांश जो परीक्षण थाए समुद्र पाखापाखि होता है। तेबे यही भाव में वर्ष को प्राय थरे कि दुई थर कि तीन थर एमती प्रचंड शब्द शुणा मिलता है जहाँकि परवर्ती समय स्पष्ट होता है क्षेपणास्त्र परीक्षण कारण यही भाव में शब्द होता है जहाँकि कौन भय कर न था जहाँकि ये हूँ एक परीक्षा चली जो गोटे मिसाइल आ गोटे को हिट करने समय ये हूँ शब्द। तेबे आज यार प्रखरता खूब अधिक थिला एवं जेतले शब्द होइतिला आकाश रे मध्य एक गार सदृश जो भली भाबरे एक रॉकेट बा मिसाइल जाउथुवार जहाँकि संपूर्ण भाव देखा मिलता। तेणु ये अनुमान करा बालेश्वर जेतु चांदीपुर क्षेपणास्त्र परीक्षण हुए परीक्षण कारण यही भाव में शब्द हो तेज जेहेतु प्रखरता अधिक था बोध हुए कौटी पाखापाखि जो समुद्र पाखापाखि जो हवा कथा हिट हवा कथा हे तो कौ पाखापाखि बालेश्वर मयूरभंज माने निम्न भाग में कौटी हिट होती जहाँफल कि एत शब्द होती मोटामोटी लोक मैंने जितेबाला भयभीत होते एपरिक जो घर कांथ रही है से गुड़िक दोहली गला भाई लगी जो एडवेस्ट घर गुड़िक अच्छी मैंने भांगी जावा भाई अनुभूति लोक मैंने भय बाहर को पलि आसिले जो बासन जिनपत्र किसी तौक खसी पड़ा तेणु ये अनुमान कर शब्दर प्रखरता केते जोर थिला। तेज जदिओ कौन चांदीपुर जो परीक्षण केन्द्र सेमती कौन स्पष्टोक्ति मिलना जे आज जो शब्दटी होता यही परीक्षण कारण किंतु जितेबाला शब्दटी होता तत्क्षणात जो आकाश को देखा बेले आकाश में एक रॉकेट सदृश जहाँकि किसी जाऊला पछे पछे धुआर गोटे गार भाई देखा मिलता। तेणु से अनुमान कर क्षेपणास्त्र परीक्षण मिसाइल परीक्षण यही भाव में शब्द हो जहाँकि पूर्वर तेणु ए भय कर पूर्वर जहाँकि चांदीपुर प्रतिरक्षा विभाग सूचना देता है। तेज आज शब्द संपर्क जदिओ कौन परिष्कार विद्युति मिलना किंतु अनुमान करा जो मैंने जो बालेश्वर रोचंती मयूरभंज से अधिकांश समय यही शब्द को अनुभव करें तेणु कौटना कौटी लोक मन में कहते जे पूर्व जितेबाला मिसाइल जाए से एमती प्रचंड शब्द शुणी कहते किंतु यही जो शब्द आज शब्द जमती थिला जेमिति सबु किछि थरी उठिला पूर्व सेमिति किछि नजर रही कि? हाँ निश्चित भाव में देखो लिपि बर्तमान जो चांदीपुर केवल मिसाइल नुहे जितेबाला कौन गोला बारूद परीक्षण हुए जो मिसाइल जो टेस्ट होता है से चांदीपुर गोटे मिसाइल आसो आउ गोटे स्थान आसो परीक्षण भाव में जो भाई गोटे मिसाइल आउ गोटे हिट कर जो हिट होता है जिते माने से ही बहुत जोर शब्द होता है। तेज सब यही भाव में परीक्षण हो था विभिन्न प्रकार परीक्षण होता है केतबेले मिसाइल सीधा उत्क्षेपण कराई था तो केतबेले गोला बारूद परीक्षा होता है अधिकांश समय हिट करे तार जो डेमो मिसाइल था जोटा को हिट करे भांगी की समुद्र भितर पड़े किंतु अनेक समय नजर आसी लोकों धान जमी जो साधारण लोकों चलप्रचल अंचल केतबेले पड़ी ध्वंसावशेष पड़ी से भंगा मिसाइल डेमो मिसाइल पड़ी जदिओ ये नहीं कौन जीवन हानि हमारे कौन सूचना ना कि वर्ष को निश्चित भाव में थरे कि दुई थर भाव में यही भाव में प्रचंड शब्द शुणा मिलता है जहाँकि गोटे
गोटे मिसाइल आउ गोटे मिसाइल को हिट करने समय जो शब्द होता है ये हूँ से प्रखरता बोली पूर्वर जहाँकि प्रतिरक्षा विभाग चांदीपुर सूचना दि जाता किंतु आज से सामान शब्द रही किंतु जहाँकि पूर्व थर जो रही पूर्व थर शब्द अपेक्षा ए थर जो शब्द रही आहरी अधिक थिला से अनुमान कराऊँ जेहेतु जो उच्चतार हबार थिला जो दूरतार जी हिट हुए एवं जी शब्द आसे बोध हुए अनुमान करा जाउछि जे जो हिट हेची ता हिट ता निश्चित भाव बालेश्वर एवं जो मयूरभंज रही तारी जाके लोअर लेवल थाई पारे बा कोनोसी निकट अंचल रे यह हिट कर थाई पारे बोली अनुमान कराउछि कारण शब्दर तत्क्षण ही आकाश रे देखिया पे मिलुतला गोटे रॉकेट सदृश जाउतला सेइथरो ही अनुमान करा जाउछि तबे ए नै कोनोसी स्पष्टोक्ति ए जे मिली नाही जे आजिरो जो परीक्षण समय रे ही एई शब्द किंतु मोटामोटी भाव रे देखुंतले कि जो भली भाव रे शब्द रहितला लोक माने भयभीत हो जाइथिले एवं जो शहर ठो गां पर्यंत अछंती कारण समस्ते ए संपर्क रे समस्तंकर जाके सम्यक ज्ञान मध्य नाही बा धारणा भी नाही किंतु एते शब्द हितला केउ सुमना जो कथा आपण कहले जेतु आपण माने जानि छंती एबे भी किछि लोक जानि नांती जो माने सेठारे स्थानीय लोक रहउचंती सेथि पई हुए त से माने ए शब्द सुनी मध्य डरी जाई परिथांती आ अन्य किछि कारण मध्य भाबुत होई पारंती। बहुत बहुत धन्यवाद सुमन आपनकर अधिक सूचना पई। हेलो दी मास पई घर छाडी जाईथिले जे आसिले बेलको घर सारा ओई जंदा पिंपुडी मसा माछी किंतु थैंक्स टू अमरनाथ पेस्ट कंट्रोल केते जल्दी मो घर निर्मल करी देले। आज्ञा हां ओई जंदा पिंपुडी मसा माछी को माडी आसिला डर जेबे आसिला अमरनाथ पेस्ट कंट्रोल अमर अमरनाथ पेस्ट कंट्रोल कॉल 9337333999।